प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के दूरदर्शी नेतृत्व और मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी के विकास संकल्प से रायसेन के उमरिया ग्राम में 1800 करोड़ की लागत से बनने वाली BEML की रेल कोच इकाई का आज भूमि पूजन होगा। लगभग 60 हेक्टेयर में फैली इस अत्याधुनिक इकाई के माध्यम से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से 5000 से अधिक रोजगार के अवसर सृजित होंगे। वहीं वंदे भारत, अमृत भारत के साथ ही मेट्रो कोच निर्माण में आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को और अधिक मजबूती भी मिलेगी। रायसेन जिले में ब्रह्मा परियोजना का भूमि पूजन देश के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी करेंगे। सौगात का यह भव्य कार्यक्रम औबेदुल्लागंज के दशहरा मैदान में आयोजित हो रहा है। ब्रह्मा एक ऐसी परियोजना है जो भोपाल मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र और आसपास के जिलों को औद्योगिक शक्ति के नए केंद्र में भी बदल देगी।